जैसे 2008 का क्रैश आया तो मार्केट को फिर से वो लेवल पे लाने को, आगे लेके जाने को 3 से 4 साल लग गए। पर उसके बाद आज देखो कहाँ पे। हाँ, ठीक है, तो पूरा 2020 में क्रैश आया, 40% मार्केट नीचे चली गई, मात्र 12 महीने के अंदर मार्केट रिकवर कर गई थी। अभी पीछे जब वो यूक्रेन की वॉर चालू हुई 2022 में, मार्केट 22% नीचे गिरी थी। अभी तक मार्केट उतनी गिरी नहीं है वैसे परसेंटेज टर्म्स में, अभी तो 15% गिरी है, तब 22% गिरी थी 2022 में शुरुआत में। बट मार्केट रिकवर कितने टाइम में हो गई? 1 साल के अंदर हो गई। फिर मार्केट फिर से 10-11% गिरी थी, फिर से रिकवर हो गई। मार्केट रिकवर हो जाएगी जी, और जिस दिन हो जाएगी ना, आप उस दिन घुसोगे, और जिस दिन हो जाएगी मैं उस दिन पैसा कमा के बैठा हूंगा।